तीन लोक नौ खंड में गुरु से बड़ा ना कोई, मिटे अंधेरा मोह का जब गुरु की करुणा होए। ईश्वर मिलता भाग्य से, गुरु मिलता सौभाग्य। गुरु बिन सारा ज्ञान है जैसे कोरा वैराग्य। बिना गुरु के धनुष पर जब एकलव्य ने हाथ रखा, मिट्टी की उस मूरत में ही उसने साक्षात सत्य चखा। भले ही उसने अंगूठा दिया पर अमर वो नाम हुआ। गुरु की एक नजर से ही सिद्ध उसका हर काम हुआ। वो सिखा गया कि गुरु का बस ध्यान ही काफी है। शिष्य के भीतर छिपे हर अज्ञान की माफी है। एक साधारण बालक को जिसने सम्राट बना डाला, अधर्म के उस साम्राज्य का जिसने अंत कर डाला। वो चाणक्य का मार्गदर्शन, वो गुरु की एक हुंकार थी, जिसके आगे मगध की हर शक्ति भी लाचार थी। गुरु ही बोता है वो बीज जो वट वृक्ष बन जाता है। एक बिखरे हुए जीवन को वो शासन करना सिखाता है। कबीर खड़ा था घाट पे पर राहु से ना मिलती थी। गुरु रामानंद के बिना रूह की कली ना खिलती थी। जब राम नाम का बीज मिला उस पावन सीढ़ी पर, तो कबीर गूंज
सप्त सिंधु की मसी करूं, लेखनी सकल बन राई। धरा को पत्रक मैं करूं, गुरु गुण लिख्या न जाई। शब्दातीत जो चेतना, कैसे उसे लिपिबद्ध करें। जो मौन का विस्तार है, उसे वाणी में कैसे भरें। अक्षरों के इस माया जाल में तू सत्य को ढूंढता है। पांडित्य के अहंकार में तू व्यर्थ ही झूमता है। ग्रंथ केवल संकेत है, वो गंतव्य का द्वार नहीं। तट पर खड़ी ये बुद्धियां जानती विस्तार नहीं। गुरुवान कहा बोध है, जो स्याही से परे ठहरता है। कलम जहां रुक जाती है, वहीं से गुरु का अक्स उभरता है। गुरु गुण लिख्या न जाई, वाणी मौन हो ही जाई। अगम्य गुरु अनंत गुरु, जय गुरुदेव। नील गगन को पटल करूं और मेघ को मसी पात्र में, तब भी उस विराट का लिख सकूं ना एक अंश में। तारे जिसके बिंदु हैं और काल जिसकी लेखनी, उस अगम्य गुरु की महिमा शब्दों में क्या देखनी। जो कण कण की धड़कन में स्वतः ही स्पंदित होता है, वो कागज की परतों में कभी नहीं संचित होता है। गुरु गुण लिख्या न जाई, गुरु गुण लिख्या न जाई। भाषा तो बस द्वैत है, जो भेद को जन्म देती है। पर गुरु कृपा तो अद्वैत की अमृत धारा पीती है। व्याकरण के बंधनों में वो तत्व नहीं समाएगा। तू जितना लिखेगा, उसे उतना ही दूर पाएगा। मौन जब संवाद बने, तो समझ की गुरु का द्वार मिला। बिन लिखे जो पढ़ा गया, वही रूह का श्रृंगार मिला। युग बीते और कल्प गए उसकी व्याख्या की प्यास में। पर गुरु तो निर्गुण रूप है, हर सांस के विश्वास में। वो आदि अनादि ऊर्जा है, जो मरण को भी टालती। स्याही की एक बूंद भला क्या उस तेज को पालती। लिखना एक प्रयास है, जो कर्ता को मिटने नहीं देता। पर गुरु का प्रेम वो सागर है, जो स्व को बचने नहीं देता। मीरा के उन नयनों ने जो पढ़ा, वो कागज पर न था। वो प्रेम की ऐसी स्याही थी, जिसका कोई अक्षर न था। जब हृदय स्वयं पत्रक बने और विराही मसी बन जाए, तभी गुरु की उस महिमा का कुछ अंश समझ में आए। पन्नों पे जो उतर गया, वो केवल एक स्मृति है। जो अंतस में अनकहा रहा, वही असली श्रुति है। त्याग दे ये संकलन की जिद, और शून्य में विलीन हो। कलम कागज का
अपार है। गुरु गुण लिख्या न जाई, वाणी मौन होई जाई। अगम न गुरु अनंत गुरु, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव। सतगुरु जी कुछ ऐसा इंतजाम हो जाए, भीतर के अंधेरे का पूर्ण विराम हो जाए। पढ़ लिए शास्त्र सब पर चैन न पाया है, अब इस सुधार के ज्ञान का विसर्जन शाम हो जाए। मस्तिष्क में तथ्यों का एक घना जंगल खड़ा है, पर हृदय सत्य की एक बूंद को आज भी तरसा है। शब्दों के इस जाल ने बोध को बंदी बना लिया, पांडित्य के दंभ ने सहजता को कहीं दबा दिया। सतगुरु इस बौद्धिक भ्रम के जाले को काट दीजिए, जो लिखा है उससे परे जो है उसे बांट दीजिए। सतगुरु इंतजाम हो जाए, मौन का पैगाम हो जाए। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव। जैसे पिंजरे का पंछी आसमां की बातें दोहराता है, पर उड़ान के उस आनंद से वो हमेशा दूर रह जाता है। मैंने भी रट लिए हैं मंत्र और सिद्धांतों के सार सब, पर रूह में कब गूंजेगा वो अनहद का अवतार। अब बिना उड़ान के ये पंख केवल भार बन गए हैं, मेरे अपने ही विचार मेरी राह की दीवार बन गए हैं। रेत की किताबों में मैंने प्यास बुझानी चाही थी, नदियों के नक्शों से मैंने प्यास बढ़ानी चाही थी, पर कागज के बहाव से प्यास कभी बुझती नहीं। अनुभव की गंगा के बिना प्यास कभी रुकती नहीं। सतगुरु नक्शों को जलाइए और दरिया से मिलाइए, इस प्यासे मरुस्थल को अपनी करुणा से भिगाइए। बाहर की नुमाइशों में बहुत वक्त गवाया है, तर्कों की लड़ाई में बस खुद को ही खोया है। दूसरों को ज्ञान देना सबसे आसान पेशा है, पर खुद से साक्षात्कार सबसे कठिन अंदेशा है। अब शब्दों का ये बाजार बंद करा दीजिए सतगुरु, अपनी मौन नजर से मुझे खुद से मिला दीजिए सतगुरु। जहाँ तर्क समाप्त होता है वहीं से श्रद्धा जन्मती है, जहाँ बुद्धि हार जाती है वहीं से रूह संवरती है। मैंने बहुत जी लिया क्यों और कैसे के घेरों में, अब बस हो भाव का इंतजाम हो इन सवेरों में। बुद्धि के इस शोर को शून्य में तब्दील
राम तजू पे गुरु ना बिसारूं, यही मेरा ध्रुव संकल्प है। गुरु के समहरि को ना निहारूं, गुरु ही मुख्य विकल्प है। हरि ने जन्म दे माया में डाला, गुरु ने बंध काट दिए। ईश्वर ने बस दृष्टि दी थी, गुरु ने दिव्य बोध दिए। राम तो उस पार खड़े हैं, पर ये भवसागर भारी है। बिना खेवन हार के गुरु के नाव डूबने की बारी है। ईश्वर मात्र एक लक्ष्य है, गुरु ही साक्षात मार्ग है। उनके बिना सब जप और तप बस व्यर्थ का एक संघर्ष है। जिसने उंगली पकड़ के मेरी मुझे सत्य से मिला दिया, उस हाथ को कैसे छोड़ दूं मैं, जिसने मुझको जिला दिया। हरि यदि रूठे तो गुरु की शरण में शीश झुकाया जाता है, पर गुरु की नाराजगी में ईश्वर भी मौन हो जाता है। द्रौपदी की लाज बचाने को गोविंद स्वयं ही आए थे, पर गोविंद का पता तो संतों ने हृदय में जगाए थे। राम तो बस एक नाम है, गुरु साक्षात विधान है। गुरु की आज्ञा के आगे फीका स्वर्ग का वरदान है। मिथिला के अधिपति जनक ने सब वैभव चरणों में रख दिया। जब अष्टावक्र की प्रज्ञा ने उन्हें देह मुक्त कर दिया। राम नाम तो बचपन से था, पर शांति तब तक मिली नहीं, जब तक गुरु की दृष्टि से हृदय की कलिका खिली नहीं। गुरु ही वो पारस पत्थर है, जो लोहे को कंचन करता है। अज्ञानी के इस वीराने में जो अमृत वर्षा भरता है। एकलव्य ने राम को नहीं, बस गुरु की प्रतिमा को पूजा था। उसकी निश्चल निष्ठा में ना कोई और दूजा था। अंगूठा देकर सिद्ध किया कि गुरु ही ईश्वर से बड़ा है। भक्ति की उस ऊंचाई पर वो आज भी अटल खड़ा है। राम तजना सरल है बंदे, पर गुरु ऋण चुकाना
सूत्र समझो सदा को टूट गया। राम तजूं पर गुरु न बिसारू, यही रूह की वाणी है। गुरु भक्ति ही इस जीवन की सबसे बड़ी कहानी है। गुरु ना बिसारू प्राण जारी, हरि तू ना निहारू गुरु समाई। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी। गुरु ने मेरी चुनरिया रंग डाली, अब कोई दाग रहा न बाकी। अज्ञान के काले घेरे टूटे, रूह हुई अब जागी जागी। रंग चढ़ा ऐसा विनाशी, जो न छूटे धोए से। सत्य का नूर चमक उठा है, मन के हर एक कोने से। ये चुनर पहले संशय के धूमिल भावों में लिपटी थी। संसार की मिथ्या तृष्णा में ये पल पल यहाँ सिमटी थी। जैसे भास्कर के आते ही तम का अस्तित्व मिट जाता है। गुरु कृपा की एक छुअन से सारा भ्रम छट जाता है। उन्होंने धो डाले वो सारे पुराने संकीर्ण एहसास। अब चुनर पर अंकित है बस आत्मबोध का विश्वास। विविध रंगों का ये संसार बस माया का एक घेरा था। मैं पर अपर के द्वंद्वों में भूला कि क्या मेरा था। पर गुरु ने ऐसा रंग घोला कि सब भेद विलीन हो गए। मेरे अहं के संकुचित बिंदु अब सिंधु में लीन हो गए। जैसे सरिता मिले सागर में तो पृथक कहाँ रह जाती है। मेरी ये रंगी चुनरिया अब अद्वैत की गाथा गाती है। क्लेश की वो काली रेखा जो चित्त पर खींची हुई थी। संसार की इस मरुभूमि में चेतना प्यासी खड़ी हुई थी। गुरु ने करुणा की स्याही से आनंद का नया विधान लिखा। मेरे भीतर के इस सूनेपन में भक्ति का एक धाम लिखा। अब पीरा भी एक साधन है, क्योंकि गुरु का स्मरण दिलाती है। ये रंगी हुई चुनरिया हर परिस्थिति में मुस्काती है। जैसे जनक के उस स्वप्न भ्रम को गुरु ने पल में तोड़ा था। देह की इस जड़ चेतना से नाता उनका मोड़ा था। वैसे ही मेरी प्रज्ञा को गुरु ने नया विस्तार दिया। इस हाड़ मास के आवरण को ब्रह्म साक्षात्कार का नाम दिया। मैं देह नहीं, मैं शुद्ध बुद्ध अविनाशी एक तारा हूँ। गुरु की रंगी चुनर ओढ़े मैं
दर दर फिरती थी। गुरु ने विवेक का रंग छिड़का तो अंतर्मुखी वो हो गई। सांसों की वो उलझी माला अब राम नाम में खो गई। देखूं तो अब ब्रह्म देखूं, सुनूं तो अनहद गूंजेगा। गुरु के रंग इस अंबर में अब मन कहाँ भटकेगा। ये चुनर अब कभी न होगी मैली, ये काल के पार खड़ी है। गुरु के प्रेम के सूत्रों से इसकी एक एक गांठ जुड़ी है। ना पुनर्जन्म का भय बचा, ना काल की कोई चिंता है। जिसने गुरु का रंग पाया वो रूह सदा जीवंत है। अब ओढ़ के ये दिव्य चोला मैं भवसागर पार जाऊंगा। मैं गुरु का था, मैं गुरु का हूँ, मैं गुरु ने मिल जाऊंगा। रंग डाली गुरु ने, रंग डाली चुनरिया मेरी गुरु ने रंग डाली। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी। गुरु बिन ज्ञान न होत है, गुरु बिन दिशा अजान। गुरु बिन इंद्रिय न सधे, गुरु बिन बढ़े न शान। अंधियारे की कोख से जो खींचे प्रकाश की ओर, वो गुरु ही है जो थामता भटकती रूह की डोर। पुस्तकों के पन्नों में तो शब्दों का मेला है, पर बिना अनुभव के वो ज्ञान बस एक झमेला है। जैसे बिन बाती के दीपक प्रकाश दे नहीं पाता, वैसे ही बिन गुरु के मनुष्य सत्य को जान नहीं पाता। सूचना तो संसार देगा, पर बोध गुरु ही जगाएंगे। तुम्हारे भीतर सोए हुए उस शिव को वो ही दिखाएंगे। इंद्रियां तो मृग तृष्णा है जो भटकाती रहती है। क्षण भर के सुख के बदले जीवन लूट लेती है। गुरु सिखाते हैं कछुए सा अंगों को समेटना, बाहर के इस शोर से भीतर के मौन को भेंटना। बिना अंकुश के गजराज भी केवल विनाश ही करता है। गुरु का अनुशासन ही हमें वासना के गर्त से उबारता है। अनजान रास्तों पर भटकना ही अज्ञानी की नियति है। गुरु की उंगली थामना ही आत्मा की सद्गति है। जैसे मरुभूमि में प्यासे को जलाशय का भ्रम होता
बस एक प्रश्न के उत्तर में, पर शांति न मिली उन्हें तर्क के किसी मंजर में। राम कृष्ण की एक छुअन ने सारे संशय मिटा दिए, गुरु के उस मौन ने अनगिनत द्वार दिखा दिए। शान तभी बढ़ती है जब अहंकार का विसर्जन हो, गुरु की भट्टी में तप कर ही व्यक्तित्व का अर्जन हो। 8 वर्ष की आयु में जो निकल पड़े थे घर से, मिले गोविंद पाद उन्हें नर्मदा के उस तट पे। गुरु ने सिखाया अहम ब्रह्मास्मि का गुरु वो मंत्र, काट दिए अज्ञान के सार मायावी और जड़ यंत्र। शान तुम्हारी धन से नहीं, गुरु की कृपा से महकती है, उनके बिना तो चेतना बस राख में ही दहकती है। अब ना कोई खोज बची, ना कोई और अभिलाषा, गुरु का मौन ही बन गया अब मेरी जीवन भाषा। मेरी हर जीत में गुरु का ही अदृश्य हाथ है, मेरी शान का हर कतरा बस उनकी ही सौगात है। गुरु बिन ज्ञान न होत है, ये पत्थर की लकीर है, गुरु की दी हुई फकीरी ही सबसे बड़ी जालीर है। गुरु बिन ज्ञान न होत, गुरु बिन शान बढ़े ना, गुरु बिन जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी। शास्त्रों के वन में खोया था, तर्क के जाल में उलझा था, गुरु की एक पुकार ने उलझा हुआ जीवन सुलझाया। कठिन थे जो अक्षर बहुत, वो अब संगीत बन गए, गुरु के चरणों में आकर सारे संशय मीत बन गए। पोथियों के बोझ ने मेरी चेतना को भारी किया, व्यर्थ के उस ज्ञान ने बस अहंकार को जारी किया। मैं जानता बहुत था पर बोध से कोसों दूर था, अपनी ही उस विद्वत्ता के झूठे नशे में चूर था। गुरु आए और मौन की एक ऐसी फूंक मारी, उड़ गई वो धूल सारी जो समझ पर थी भारी। दौड़ रहा था बाहर में मंजिल की तलाश में, खोज रहा था अमृत को मरुस्थल की उस प्यास में। गुरु ने उंगली थाम कर मेरा रुख भीतर को मोड़ा, दिखाया कि जिस नाव पर हूँ उसने तट कब का छोड़ा। वो राह नहीं दिखाते, वो तो राही को जगाते हैं, भटके हुए उस मानस को स्वयं से मिलवाते हैं।
मूर्ख समझते जो सिर्फ सूचना देते हैं। पर गुरु तो वो वैद्य हैं जो जन्मों की पीड़ा हर लेते हैं। उनकी डांट में भी करुणा का एक गुप्त झरना बहता है। उनका सानिध्य ही हर टूटे हुए मन को सहता है। वो तुम्हें स्वर्ग नहीं, वो तुम्हें स्वयं का साम्राज्य देते हैं। तुम्हारी हर व्याकुलता का वो पूरा दायित्व लेते हैं। कड़वाहट थी जिस दृष्टि में वहां अब समत्व का वास है। गुरु की उस ओट में अब अटूट एक विश्वास है। उन्होंने संकट टाले नहीं, संकट को सहना सिखा दिया। मेरे सूखे हुए मरुस्थल में प्रेम का दरिया बहा दिया। अब हर क्षण एक उत्सव है, हर सांस एक कृतज्ञता है। गुरु की सन्निधि ही अब मेरी एकमात्र भव्यता है। अब विदा कर दो उसमें को जो गुरु को पराया मानती है। उस अज्ञानी दूरी को जो मन को भटकाती है। गुरु में विलीन होना ही परम सत्य का साक्षात्कार है। उनकी पावन शरण में ही इस जीवन का विस्तार है। सब पाकर भी जो झुक गया वही अब सिद्ध हुआ। जिसने गुरु की आंखों में सत्य देखा वो स्वयं में ही बुद्ध हुआ। गुरु ही प्रकाश है, गुरु ही आधार है। भीतर के उस शून्य का गुरु ही विस्तार है। नमो नमो गुरुदेव, नमो नमो गुरुदेव, नमो नमो गुरुदेव, नमो नमो गुरुदेव। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव। गुरु कृपा का कोई अंत नहीं, ना कोई इसकी सीमा है। दुनिया की नजर में धूल सही, पर गुरु की नजर में गरिमा है। जब योग्यता की हर दलील इस जग में निष्फल हो गई, तब गुरु की एक मूक दृष्टि मेरे जीवन का संबल हो गई। शिखर की दौड़ में पीछे छूटा तो अपनों ने मुंह मोड़ लिया। मेरी आधी अधूरी कोशिशों को विफलता का नाम जोड़ दिया। जो कल तक मेरे साहस की मिसालें दिया करते थे, वो आज मेरी कमजोरी पर चुपचाप जिया करते थे। पर उस सन्नाटे के बीच कहीं गुरु
जैसा था मेरा साथ। ना कोई डिग्री मांगी उन्होंने, ना कोई सांसारिक प्रमाण, बस एक शुद्ध हृदय को ही अपना सबसे बड़ा वरदान माना। जब चारों ओर अंधेरा था और रास्ता कोई सूझता ना था, मेरे अपने ही साए भी अब मुझसे कुछ पूछता ना था। तब गुरु के चरणों की ओट मिली, जैसे मरुस्थल में छाया। मैंने महलों के उस मिथ्या सुख को गुरु मौन में ही पाया। वो जानते हैं कि इस माटी में अभी कितनी सुवास बाकी है। मेरा टूट गुरु भरोसा ही मेरी जीत की अंतिम साखी है। जिन्होंने मुझे ठुकराया था वो अपनी संकीर्णता के बंदी हैं। मेरे गुरु तो साक्षात अनंत काल के संधि है। जहां समाज ने विराम लगाया, वहां गुरु ने अध्याय लिखा। मेरे टूटे हुए संकल्पों को फिर से एक नया पथ सिखा। ना मैं बोझ हूँ इस सृष्टि पर, ना मैं कहीं पर पराया हूँ। मैं तो गुरु की उस दिव्य चेतना की एक पावन छाया हूँ। अब लौट आया हूँ मैं उस दिखावे के कोलाहल से, जहाँ मोल लगता था हर पल छल कपट और छल से। गुरु की गोद में सिर रख कर मैं निश्चिंत विचरता हूँ। अब हार जीत के उन छोटे भयों से मैं कभी ना डरता हूँ। शुद्ध हृदय ही एकमात्र उनकी प्राप्ति का आधार है। बाकी सब तो इस माया का व्यर्थ और खोखला प्रसार है। गुरु ही सत्य है, गुरु ही सहारा। मेरी डूबती नैया का वही अंतिम किनारा। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव। गुरु ही सहारा। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव। गुरु ही सहारा। सब गुण है मुझ में गुरुवर, चरणों से बस लगा लेना। गर तार दिया न मुझ अधम को, तो दीन बंधु क्यों कहलाओगे। मेरी अपात्रता ही तुम्हारी दया की सबसे बड़ी कसौटी है। गर ठुकरा दिया इस दीन को, तो दीननाथ क्यों कहलाओगे। याद करो उस निषाद को जिसे समाज ने अछूत कहा। कुलशील और मर्यादा ने जिसे सदा ही दूर रखा। पर जब वो आंखों में आंसू ले तुम्हारी शरण में आया था, तो तुमने ऊंच नीच तज कर उसे छाती से लगाया था।
मैं भी उसी तिरस्कार की अग्नि में जलता आया हूँ। अपनी बाहें खोल दो स्वामी, मैं शरण तुम्हारी आया हूँ। एक गणिका जिसके जीवन का हर पन्ना मैला था, आपकी उस दलदल में उसका अस्तित्व अकेला था। पर तुमने बस एक नाम के धागे से उसे थाम लिया, पूरी दुनिया के धिक्कार को मोक्ष में बदल दिया। मेरे कर्मों की कालिख भी उस गणिका से कम नहीं, पर तुम्हारी एक नजर पड़ जाए तो फिर कोई गम नहीं। सदन कसाई के हाथों में जब तक मांस का टुकड़ा था, दुनिया की नजरों में उसका बहुत ही गंदा मुखड़ा था। पर तुमने उसकी निश्चल भक्ति में स्वयं को ही पाया था। एक वध करने वाले को भी साक्षात स्वरूप दिखाया था। मेरे भीतर भी वासना के कई पशु आज भी जीवित है। दीन बंधु बनकर तारो मुझे, मेरे पुण्य अब सीमित हैं। रैदास की उस कठौती में जब गंगा को उतरना पड़ा, तो विद्वानों के अहंकार को चरणों में ही बिखरना पड़ा। तुमने चर्मकार की झोपड़ी को मंदिर से ऊंचा स्थान दिया, भक्त की उस दरिद्रता को अपना ही सम्मान दिया। मैं भी अपनी ही नजर में आज बहुत ही तुच्छ हूँ। अपना लो मुझे भी नाथ, मैं तुम्हारे बिना अशुद्ध हूँ। शबरी ने कोई मंत्र न जाना, ना कोई शास्त्र पढ़ा था, पर उसके प्रेम का स्तर तो बैकुंठ से भी बढ़ा था। तुमने बिना संकोच के उसके झूठे बेर स्वीकार किए, उसकी वर्षों की प्रतीक्षा को मुक्ति के आधार दिए। मैं भी अबोध हूँ, मुझे न कोई विधि है न ज्ञान है। दीननाथ हो तो मेरी इस पुकार का रखना मान है। अगर हिसाब करोगे स्वामी तो हाथ कुछ ना आएगा। मेरा एक एक पल बस नरक का द्वार दिखाएगा। पर तुम्हारी महिमा तो पतितों को पावन करने में है, डूबते हुए मुसाफिरों को किनारे पर धरने में है। चरणों से लगा लो गुरुवर, अब और कहाँ मैं जाऊंगा। अगर यहाँ भी जगह ना मिली तो जीते जी मर जाऊंगा। दीन बंधु शरण लगाओ, दीननाथ लाज बचाओ। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी। गीता गुरु कृपा की अनमोल प्रस्तुति।
मोहे सुमिरन सिखा दो, गुरु पैया पढ़ूं। सतड़गरिया दिखा दो, गुरु पैया पढ़ूं। इस भटकते हुए मन को आधार दो, निर्मल अंतःकरण का मुझे उपहार दो। गुरु सिखाते हैं कि सुमिरन केवल जिह्वा का व्यापार नहीं, ये तो श्वास की गति में छुपा प्राणों का मधुर झंकार है। सिखा दो मुझे कि कैसे हर आती जाती श्वास को गुरु नाम के अटूट धागे में पिरोया जाता है। जब नाम और प्राण एक हो जाएंगे, तभी ये द्वंद्व मिटेगा। भीतर बैठा वो चैतन्य तभी तो मुझ में प्रकट होगा। बाहर के इस शोर ने मेरे कानों को बहरा कर दिया है। सिखा दो मुझे वो कला की मैं भीतर का नाद सुन सकूं। वो अनाद जो बिना किसी आघात के गूंज रहा है, उस सूक्ष्म ध्वनि में ही मैं अपनी हस्ती को बुन सकूं। जब बाहरी जगत की आवाजें मौन हो जाएंगी, तभी गुरु की वो गुप्त वाणी मेरे हृदय में गूंज पाएगी। जय गीता गुरु कृपा, जय गीता गुरु कृपा। मेरी दृष्टि अभी केवल दृश्य जगत के विकारों को देखती है। मोहे वो तीसरी आंख दे दो जो अदृश्य सत्य को देख सके। अंधेरी कोठरी में जो अज्ञान का तिमिर छाया है, वहां ज्ञान की वो अखंड ज्योति जला दो जो कभी ना बुझे। सिखा दो मुझे कि कैसे अपनी समस्त ऊर्जा को एक बिंदु पर केंद्रित कर भवसागर को पार किया जाता है। विचारों का ये दावानल मुझे प्रतिपल जलाता रहता है। सिखा दो मुझे कि कैसे इन वृत्तियों का साक्षी बना जाता है। जैसे तट पर खड़ा व्यक्ति केवल बहती नदी को देखता है, वैसे ही मैं अपने ही विचारों के प्रवाह से अछूता रह सकूं। जब मैं का भाव मिटेगा, तभी सुमिरन सिद्ध होगा। गुरु की कृपा से ही ये मन अमृत तत्व में वृद्ध होगा। जय गीता गुरु कृपा, जय गीता गुरु कृपा। सिखा दो वो जप जो बिना प्रयास के चलता रहे। सोते जागते उठते बैठते तेरा ध्यान हृदय में पलता रहे। जैसे नदी अविरल बहती है अपने सागर की ओर, वैसे ही मेरी चेतना खींची रहे बस तेरी ही ओर। जब सुमिरन ही मेरा स्वभाव बन जाएगा, तब ये सेल अपने प्रभु में पूरी तरह समा जाएगा। सतड़गरिया वही है जो स्व की ओर ले जाती है,
जिससे ये सारा संसार ही अब मुझे गुरु रूप लगे। मोहे सुमिरन मिल गया, अब और कुछ ना चाहूं मैं। गुरु की गोद में बैठ कर अब करम शांति को पाऊं मैं। सुमिरन सिखा दो, सतड़ गरिया दिखा दो, गुरु पैया पढ़ूं। मोहे अपना बना लो, मौन ही सुमिरन है, श्वास ही जप है। गुरु मिल गए तो रास्ता मिल गया। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी, जय गीता गुरु कृपा। जय गीता गुरु कृपा। अभी आपने जो सुना वह केवल एक भजन नहीं, बल्कि उन लोगों के लिए एक आईना है जो माला पकड़ने को तो भक्ति समझते हैं, पर जिनका मन 24 घंटे दुनिया की गंदगी में भटकता रहता है। गुरु सिखाते हैं कि सुमिरन केवल जीभ हिलाना नहीं, बल्कि अपनी हर आती जाती श्वास को उस मालिक के नाम से जोड़ना है। हम अक्सर बाहर के शोर में इतने बहरे हो गए हैं कि हमें अपने भीतर गूंजने वाला वो अनहद नाद सुनाई ही नहीं देता। सच तो ये है कि जब तक आपका मैं का अहंकार नहीं मिटेगा, तब तक आपकी सुमिरन की रट महज एक दिखावा है। असली सुमिरन वह है जो सोते जागते, उठते बैठते आपकी चेतना में बिना प्रयास के चले। दुनिया के पीछे भागना बंद करो, क्योंकि जब तक गुरु की सतरगरिया नहीं मिलेगी, तुम इस अज्ञान के अंधेरे में ही भटकते रहोगे। अपनी आंखों से अज्ञान का पर्दा हटाओ और उस साक्षी भाव को जगाओ, जहां विचार तो हो पर तुम उनसे अछूते रहो। गुरु चरणों की धूल बन जाओ, तभी इस भवसागर से पार उतरने की तुम्हारी कोई औकात बनेगी। गुरु की शरण में आओ, वरना ये संसार तुम्हें कच्चा चबा जाएगा। जय गुरुदेव, जय गीता गुरु कृपा।